हेलो गाइस, हमें जमाई क्यों आती है। हम किसी व्यक्ति से बात कर रहे हैं उस टॉपिक पर जिसमें मुझे थोड़ा सा भी इंटरेस्ट नहीं है, तो हमें जमाई आने लगता है दोस्तों। या तो फिर सोने से पहले या जब सो कर के हम उठते हैं उस समय हमें जमाई आता है दोस्तों। या तो फिर जब हम बहुत ज़्यादा थके होते हैं, या तो फिर उनीदापन, जब हमें नींद आती रहती है और हम सोने को नहीं पा रहे हैं, उस समय हमें जमाई आती है दोस्तों। इसके पीछे का कारण यह है कि जब हमारे शरीर के अंदर ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है तो हमें जमाई आती है, जिससे कि ऑक्सीजन की पर्याप्त मात्रा हमारे शरीर के अंदर चली जाए। इफ़ यू लाइक द कंटेंट, प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। इफ़ यू वांट वीडियो ऑन एनी टॉपिक, प्लीज़ कमेंट। वी विल मेक अ वीडियो ऑन दैट टॉपिक। जय हिंद।